हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मेरा नाम है गोविंद और आप देख रहे हैं गोविंद मोटो वर्ल्ड। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि जो चेन सेट में से आवाज आती है, मतलब जब आप बाइक चलाते हैं और क्लच दबाते हैं तो चेन में से एक आवाज आती है जो नहीं जाती है कभी भी। तो आज मैंने जो है अपनी बाइक की वो सर्विस कराने जाना है, तो उस आवाज को कैसे रिमूव करते हैं और सर्विस में क्या क्या चीजों का ध्यान रखना होता है वो सब आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो प्लीज बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक। मैं हूं गोविंद, आप देख रहे हैं गोविंद मोटो वर्ल्ड और हम लाते हैं स्टिकर मॉडिफिकेशन रिलेटेड वीडियोस। It's that you go, no, she must flow. Yeah, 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 yeah. It's that. तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि जो बाइक है, बाइक में क्लच दबाने में कैसी आवाज आती है। पहले आप उस आवाज को नोट कीजिए और बाद में जब ये आवाज ठीक हो जाएगी, मतलब सर्विस हो जाएगी, उसके बाद मैं आपको दोबारा सुनाऊंगा कि ये जो आवाज है आ रही है या नहीं आ रही है। ठीक है, वो आप लोग डिसाइड करना, नीचे कॉमेंट में जरूर बता। करूंगा तब जब देखना। तो देखिए दोस्तों, अभी आवाज़ सुनने के बाद हम इसको मैकेनिक के पास लेके आए और यहाँ मैकेनिक अभी चैन की ग्रीसिंग कर रहे हैं। और इसके बाद अगर आवाज़ जाती है तो ठीक, नहीं तो फिर बाकी की जो भी सर्विस का हिस्सा है वो किया जाएगा। तो ग्रीसिंग करने के बाद पीछे से पहिए को टाइट या लूज़ करके भी चेक किया जा रहा है कि आवाज़ जो है जा सकती है इससे या नहीं। देख सकते हो, वैसे जहाँ तक है आवाज़ इससे बात नहीं बनेगी, आवाज़ नहीं जाएगी, बट इट्स पार्ट ऑफ जॉब। करके देखना पड़ता है, सब कुछ चेक करना पड़ता है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है मैकेनिक ने किया है, वो यहाँ से जहाँ पे चैन कनेक्ट होती है इंजन में आके, उस पार्ट को खोला जा रहा है ताकि हम एक बार उसको भी रिव्यू कर सके, देख सके कि वहाँ पर तो कोई फॉल्ट नहीं है। तो अभी चैन को वहाँ से चेक करने के लिए हमें इस कवर को खोलना पड़ेगा जो इस चैन के ऊपर लगा हुआ है। तो थोड़ी सी मेहनत यहाँ पे करनी पड़ेगी। ये ऊपर का नट बोल्ट है जो स्क्रू है वो खोलना पड़ेगा यहाँ से। उसके बाद ये नीचे से जो गियर वाला सिस्टम है वो भी यहीं से कंट्रोल होता है, तो उसको भी निकाल कर हमें इसको अनरैप या अनकवर करना पड़ेगा। तो इसको खोल लेते हैं। और अब देखिए, ये चैन जो है यहाँ पर आकर इसमें कनेक्ट है, तो हमें इस पार्ट को भी खोलना है क्योंकि क्लच दबाने पर जो आवाज़ आती है वो यहाँ से आती है। क्योंकि जब गाड़ी को चलाते हैं तो चैन टाइट हो जाती है, उस टाइम इतनी आवाज़ नहीं आती, लेकिन जब हम क्लच दबाते हैं तो चैन लूज़ हो जाती है, तो क्लच दबाने पर आवाज़ ज़्यादा आती है। तो इसलिए हमें यहाँ से भी खोल के इसको चेक करना पड़ेगा। तो देखिए, हमने उसको लूज़ तो कर लिया लेकिन चैन निकल नहीं रही है, तो पीछे से पहिए को थोड़ा सा लूज़ करके ये आगे पुश किया और उसके बाद यहाँ से इसको हम खोल सकते हैं इजीली। ये देखिए, तो ये हमारे देखिए हाथ में आ गया है। इसको थोड़ा सा साफ करके, रबिंग करके और ग्रीसिंग ऑयलिंग करके हम इसको लगाएंगे। तो फॉल्ट यही था दोस्तों कि जो आवाज़ आ रही थी वो इसी में से आ रही थी। ये थोड़ा रस्टी हो गया था, जंग लग चुका था इसमें, और उसी की वजह से वो आवाज़ कर रहा था चैन। तो अब हमने उसको साफ़ कर दिया है। ग्रीसिंग और ऑयलिंग करने के बाद उसको वापस से टाइट कर रहे हैं हम। और इसके बाद आप देख सकते हो अब आवाज़ नहीं आएगी। हम आपको फिर से आवाज़ को सुनाते हैं किस तरह से आवाज़ चली गई है। बिल्कुल भी आवाज़ नहीं। नहीं। तो दोस्तों, ये सारी
सर्विस में चीजें थी जो हमने करवाई हैं ठीक, और अब आपने देख भी लिया है कि सर्विस में हमने क्या क्या चीज़ों पे ध्यान दिया है और क्या क्या चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए ताकि ये आवाज़ जो है परमानेंटली हट सके बाइक से। ठीक है, तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखना है, क्योंकि जो सर्विस सेंटर में आप लोग सर्विस करवाते हैं वहाँ पे इन चीज़ों को ध्यान नहीं दिया जाता है, वहाँ पे ये चीज़ सब नोट नहीं करते हैं वो लोग। उनको जल्दी से सर्विस में से बाइक निकालनी होती है, दैट्स इट। और यही रीज़न होता है कि सर्विस कराने के बाद भी गाड़ी में से आवाज़ आती रहती है। तो दोस्तों, सर्विस करवाते हुए आपको भी इन चीज़ों का ध्यान देना होगा ताकि सर्विस के बाद आपकी गाड़ी से भी क्लच दबाने पर आवाज़ ना आए। ठीक है, तो ये पूरा वीडियो आपको कैसा लगा? प्लीज़ यार, कुछ हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और आप चैनल पे नए हैं, चैनल पे इसी तरह की वीडियोस पाना चाहते हैं, इसी तरह की मॉडिफिकेशन और बाइक रिलेटेड वीडियोस, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे कमेंट करें आपकी अगर कुछ क्वेरी है, हम ट्राई करेंगे उसको भी रिजोल्व करें किसी मैकेनिक या सर्विस सेंटर से डिस्कस करके। ठीक है, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक प्लीज़ बने रहिए हमारे चैनल के साथ। हम आपको दिखाएंगे मॉडिफिकेशन और स्टिकर से रिलेटेड वीडियोज़, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक प्लीज़ टेक केयर, बी सेफ एंड गुड बाय।